अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। तो आज आपका भाई फिर से व्लॉग ले गया है। व्लॉग ये है कि बाइक हो गई है बहुत गंदी, तो उसकी सर्विस वगैरह करवाएंगे। साफ़ भी करनी पड़नी है खुद भी। आप लोगों को पता है, आप लोगों को अगर कोई चीज़ गंदी हो तो मज़ा नहीं आता उसे चलाने का। जो साफ़ चीज़ है उसका लोग भी देखते हैं और मज़ा भी आता है चलाने का। ऐसी बात है कि नहीं। तो अब चलते हैं सर्विस स्टेशन, जाकर उसकी सर्विस करवाते हैं। फिर कुछ चीज़ें हैं जो चमक के लिए होती हैं, शाइन के लिए होती हैं, वो मारेंगे उसे, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। ठीक है, तो आए चलते हैं। अच्छा जी, ये देखें ज़रा, ये है बाइक, क्या हालत हुई है इसकी, चेक करें। लगता ही नहीं है कि न्यू है ये। देखें ज़रा इसकी हालत। वाह, क्या ब्यूटीफुल शाइन है, कमाल है। चेक करें ज़रा आप भी। टैंकी की हालत देखें। ये जब इसकी सर्विस होगी ना तब मज़ा आएगा, देखना आप लोग भी। ले जी, हम आ गए हैं सर्विस स्टेशन पे। शामत आ गया बाइक की। अब देखें इसकी सर्विस होती है। टोटली ऑल टू ऑल सर्विस हो गई इसकी। पूरी शाइन निकलेगी, चेक करना, वीडियो पूरी देखना आप सब। बाइक तो ऐसे लग रही है जैसे मरी से होके आई है। चेक करना, ऐसा लग रहा है जैसे बर्फ़ पड़ी है इसके ऊपर। आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी, अगर अच्छी लगी है तो लाइक कमेंट शेयर लाजमी करिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करिएगा। अल्लाह हाफिज़।